बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं अपने सब दोस्तों को, सब व्यूवर को अपने यूट्यूब चैनल पे खुश आमदीद कहता हूँ। और आज आप सब दोस्तों की खिदमत में एक बहुत ही अच्छा सा नुस्खा लेकर आए हैं। जिस तरह अभी हमारा मौसम चेंज हो रहा है तो उसकी वजह से हमें छींके आना, नज़ला ज़ुकाम, बुखार, गले की ख़ारिश ये आम होता जा रहा है। इस मसले के हल के लिए अभी हम आपकी खिदमत में एक बहुत ही सिंपल सा और नेचुरल एक नुस्खा लेकर आए हैं। इंशाल्लाह इससे आपको ज़रूर फ़ायदा होगा। हमारे बताए हुए तरीके से इस्तेमाल करना है। नुस्खा शुरू करने से पहले सब दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें, हमारी वीडियो को लाइक किया करें, शेयर किया करें। नुस्खे के लिए हमें जो चीज़ चाहिए वो है अदरक। तो अदरक हमारे घर के अंदर एक आम सी मिलने वाली चीज़ है। हम रोज़मर्रा की ज़िंदगी के अंदर सब्ज़ी वगैरह के अंदर इस्तेमाल करते हैं सालन बनाने के लिए। आपने अदरक लेना है। अदरक से लेकर आपने उसका 1 इंच का टुकड़ा आपने काट लेना है। अदरक से 1 इंच का टुकड़ा काटना है। उसके बाद आपने 1 कप गर्म पानी का करना है, 5-6 मिनट तक उसको बॉईल करना है। वो 1 इंच का टुकड़ा अदरक का उस पानी के अंदर डालकर रख देना है और ऊपर से पानी को ढाँप देना है। आपने 5-6 मिनट तक उस पानी को आपने ढाँप के रखना है। तो उसके बाद आपने वो अदरक का जो एक इंच का टुकड़ा पानी के अंदर डाला था वो टुकड़ा आपने पानी के अंदर से निकाल देना है। और उसके बाद आपने करना कुछ यूँ है, आपने शहद लेना है। शहद उसका 1 चम्मच शहद का आपने उसके अंदर मिला देना है और उसको अच्छे तरीके से हल करके आपने उसको इस्तेमाल करना है। इस्तेमाल कुछ यूँ करना है कि आपने खाना खाने के 1 घंटा बाद आपने वो नीम गर्म जो वो कावा सा पानी होगा आपके पास वो आपने इस्तेमाल करना है। इंशाअल्लाह खाना खाने के 1 घंटा बाद आपने वो 1 कप दिन के अंदर 2 दफ़ा इस्तेमाल करना है। इंशाअल्लाह उसके इस्तेमाल से आपकी ये छींकें आना, गला ख़राब, बुखार, नज़ला ज़ुकाम ये सब मसाइल इंशाअल्लाह ठीक हो जाएंगे। एंड पे मैं अपने सब दोस्तों से गुजारिश करता हूँ कि हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को दबा दें ताकि हमारे न्यू आने वाली वीडियो से आप दोस्त फ़ायदा उठा सकें और सब दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर भी किया करें।